दोस्तों, नमस्कार। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर अजीत कुमार। आज मैं आपको टॉन्सिलाइटिस से संबंधित के बारे में बताना चाहता हूँ कि टॉन्सिलाइटिस क्या है, इसमें क्या क्या लक्षण होते हैं। किसी व्यक्ति को अगर टॉन्सिल हो जाती है तो क्या क्या प्रॉब्लम होती है, तो इसके बारे में मैं पूरी जानकारी देना चाहता हूँ। टॉन्सिलाइटिस टॉन्सिल से संबंधित है, जो ह्यूमन बींग्स के दोनों साइड में, गले में यहाँ पर टॉन्सिल रहती है। उसमें स्वेलिंग आ जाती है, यानी कि सूजन आ जाती है, जिसके कारण रोगी को खाने पीने में बहुत दर्द होता है। यहाँ तक कि पानी पीने में भी बहुत दर्द होता है। दर्द सुई चुभने जैसा करता है, यानी कि खाने पीने में, पानी पीने में, एनी टाइम में कुछ अंदर स्वेलिंग करते हैं, अंदर कुछ लेते हैं तो वहाँ स्वेलिंग रहने के वजह से दर्द होता है, यानी कि सुई चुभने जैसा दर्द होता है। टॉन्सिलाइटिस का मतलब होता है इन्फ्लामेशन ऑफ टॉन्सिल, यानी कि टॉन्सिल में सूजन हो जाना, टॉन्सिल का बढ़ जाना। इसका मेन मुख्य कारण है कि समय पर ठंडे गर्म का सेवन से बचना चाहिए, यानी कि बाहर से आने से एकाएक ठंडे पानी, फ्रिज का पानी नहीं पीना चाहिए, या एकाएक गर्म चीज़ खा करके, गर्म कोई पेय पदार्थ है पी करके ठंडे पानी नहीं पीना चाहिए। या ज़्यादा गर्मी का मौसम में कोई ठंडे पेय पदार्थ पी लेते हैं या लस्सी वगैरह पी लेते हैं, तो जिनको आदमी का बॉडी का रेजिस्टेंस पावर, यानी कि बॉडी का प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर होती है, उनको बार बार टॉन्सिल होने का ऐसा शिकायत मिलती है। तो आज मैं उसके बारे में होम्योपैथिक मेडिसिन बताने जा रहा हूँ कि अगर किसी व्यक्ति को बार बार टॉन्सिल होने का शिकायत रहती है, या टॉन्सिल अगर किसी को ऐसा प्रॉब्लम हो गया है टॉन्सिल से संबंधित, तो होम्योपैथिक में कौन मेडिसिन का सेवन करें जिसके कारण इस रोग से छुटकारा पा सकते हैं। तो होम्योपैथिक में टॉन्सिलाइटिस का दी बेस्ट मेडिसिन है, सबसे बढ़िया मेडिसिन है ब्राइटाकार्ब। जी हाँ दोस्तों, तो हाँ, तो आपके सामने ब्राइटाकार्ब के बारे में बोल रहे थे। ब्राइटाकार्ब टॉन्सिलाइटिस से संबंधित में बहुत अच्छी दवा है। इसको सेवन से जो आपको प्रॉब्लम है गले में, यानी कि सुई चुभने जैसा, तो वो प्रॉब्लम दूर हो जाती है। और इसके साथ साथ टॉन्सिल के साइड में नीचे की ओर लैरिंग्स और फेरिंग्स होती है, वो भी इन्फेक्शन हो जाती है उसके कारण। तो स्टिचिंग पेन इन टॉन्सिल विथ लैरिंग्स एंड फेरिंग्स में अगर ऐसा शिकायत हो तो ब्राइटाकार्ब द बेस्ट मेडिसिन है। ब्राइटाकार्ब 200 नंबर की दवा अगर सुबह शाम चलाया जाए तो इस डिजीज से छुटकारा पाया जा सकता है। इसके साथ साथ ब्राइटाकार्ब के अलावा एक बेलाडोना मेडिसिन है, जिसके कारण टॉन्सिल में स्वेलिंग होती है तो पेशेंट को स्लाइटली फीवर रहती है, सर दर्द रहती है, गले में दर्द रहती है, आदमी अपने आप को थोड़ा अनहेल्दी महसूस करती है और सर दर्द बना हुआ रहता है। अगर ऐसा लक्षण हो तो बेलाडोना दे सकते हैं। इसके बाद तीसरी मेडिसिन है फाइटोलक्का। अगर बार बार ऐसा टॉन्सिलाइटिस होने का शिकायत है तो फाइटोलक्का 200 नंबर के पर डे एक खुराक लिया जाए तो इससे बार बार टॉन्सिल से होने की समस्या से आप निजात पा सकते हैं। और गले में दर्द की समस्या गले में दर्द की समस्या
अगर बराबर होती रहती है तो फाइटोलक्का 200 पावर की दवा पर डे देने से बार बार टॉन्सिलाइटिस का शिकायत जो होती है वो दूर हो जाती है। इसलिए होम्योपैथिक में टॉन्सिल का दी बेस्ट मेडिसिन है ब्राइटाकार्ब, दूसरा बेलाडोना एंड तीसरा है फाइटोलक्का। अगर ये तीनों दवा को अल्टरनेट करके अगर सेवन किया जाए, आज ब्राइटाकार्ब, कल बेलाडोना, परसों फाइटोलक्का का सेवन किया जाए, तो आप टॉन्सिलाइटिस से संबंधित बहुत अच्छी तरह से उसको हद तक रोक सकते हैं और खान पान में नियंत्रण करके। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो पर आप नए हैं, चैनल पर नए हैं, तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आपको कुछ इसके बारे में, डिजीज के बारे में पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और मेरे चैनल में बने रहने के लिए मेरे चैनल का सब्सक्राइब करें। और अगर आप नए हैं तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, जरूर से जरूर करें। धन्यवाद, थैंक यू।